नमस्कार, मैं कृति त्यागी माथुर SCTC सेंटर एशियन किलेशन थेरेपी सेंटर से बोल रही हूँ। इस वक्त मेरे साथ डॉक्टर SS सिबिया, जिनके बारे में मैं आपको कुछ बताना चाहूंगी, वो मेरे साथ हैं। ही इज एन MBBS MD मेडिसिन एंड ट्रेन्ड इन CT इन इंग्लैंड, इज अ मेंबर ऑफ द अमेरिकन कॉलेज ऑफ एडवांस्ड मेडिसिन। He is popularly known as the father of chelation therapy in India. He has introduced ACT in this part of the world. He is practicing ACT since 1994. ACT is an allopathic treatment and an effective remedy for coronary artery diseases. Without surgery, without anesthesia and without any hospital stay. Ab main unse आपकी वार्तालाप करवाऊंगी। थैंक यू। व्हाट इज आर्टरी क्लियरेंस थेरेपी? आर्टरी क्लियरेंस थेरेपी, पॉपुलर नोन एज ACT, इज अ मेथड ऑफ ट्रीटिंग ब्लड वेसल डिजीज, स्पेशली ऑफ द हार्ट, विदाउट सर्जरी, विदाउट एनेस्थीसिया एंड विदाउट हॉस्पिटल स्टे। Where did ACT start? ACT basically started in Germany. Okay. Then spread to other parts of the world. Mm-hmm. It became more popular in the United States. Okay. Where the American College for Advancement in Medicine did a lot of work on this therapy. Right. And now in the United States there are around 1500 doctors practicing this therapy. I see. In England there are around 7 clinics. Mm-hmm. And there are a few hundred clinics around the world. What conditions are treated with ACT? Basically, if you look at it, ACT is clearance of the blood vessels. Okay. When we talk of blood vessels, mm-hmm. we are talking about not only the blood vessels of the heart, but of the rest of the body as well. The entire body? The entire body. Just not the heart vessels? No, just not the heart vessels. Right. And how is it done? How is the ACT done? When we are talking about the conditions that we can treat, mm-hmm. in the heart, we treat where there is less blood supply to the heart, like in angina, okay. in ischemic heart diseases, in cases which have had bypass surgery and there is a recurrence, okay. or in patients who have not had bypass surgery but are heading for it, in those patients who have got decreased blood supply to the brain, leading to decreased memory, decreased learning capacity, mm-hmm. or strokes. Those patients who have got decreased blood supply to the peripheral area like the hands and feet, leading to gangrene, pain, claudications. Mm-hmm. Those patients who now have decreased sexual performance due to decreased blood supply to that region. And how does ACT work? I mean, you've talked about ACT, yes. but how does it work in a patient? In ACT, the medicines are given intravenously. Okay. We normally start twice a week, mm-hmm. each session lasting around 2.5 to 3 hours. And an average patient requires around 30 sittings. When the medicines are given, they decrease the free radical load in the circulation, okay. leading to increased blood flow all over the body. Okay. So it is a very effective treatment. Yes, it is effective enough. It is effective to the extent of 80% to 90%. So one can not go in for any of these major bypass surgeries and angioplasties and whatever one has to go through in normal condition if one goes gets your treatment. Yes, we have seen in India and abroad when I was over there, and plus what I have practiced in Delhi and in Ludhiana, mm-hmm. To the extent of 3,000 to 4,000 patients, mm-hmm. and of these 3,000 to 4,000 patients, I think not more than 4 or 5 of them have required bypass surgery. Okay. The others have all been saved from it. That's an excellent overall result. That's what the patients are for. Can ACT prevent heart attacks? Yes. In those patients who are prone to heart diseases, right. like those who have got a very strong family history of heart diseases, okay. those patients who have got very irregular habits which are likely to lead to heart problems, like drinking a lot, mm-hmm. having a lot of smoking, mm-hmm.
or those patients who are executives, I will put it that way, right, who are leading a very sedentary lifestyle and going to through a lot of stress. Right, which is part of patients, phase life. Yes, which is these are patients who can take ACT to prevent themselves getting heart attack. As a matter of fact, I was reading somewhere that in the United States, almost every doctor who is practicing ACT has himself had this therapy after seeing the results on his patients. I see. It is very effective. It's a very rare therapy where patients have not only, the doctors are not only doing it to the patients, but they're also taking themselves as a prevention. Right. And how would one know whether ACT has really helped? We have a different methods of knowing. Okay. Can you explain a few? Yes, yes. With each patient, we give them a chart. Each patient is supposed to fill up a chart, and with that we monitor how much the patient was walking before and how much he's walking now. Okay. How many number of episodes of chest pain he's having daily, number of episodes of breathlessness he's having, number of tablets or sorbitrates he's requiring SOS. Okay. All these things improve with time and we feel the patient is better. Right. Other than this, a patient can have a stress thallium repeated after and before the test. A patient can have RGCI done before and after. He can have TMT done before and after. Okay. So all these tests are available for the patient. Okay. And Dr. Saab, one more thing. What do you think the future of ACT is? I mean, it's a it's a question which I would want you to give an answer to. Correct. As per the medical advisor from Time and Life, the latest edition, it mentions that in the United States now, more patients are undergoing this therapy than bypass surgery. Oh. I think this itself speaks a lot what we are heading for. It speaks volumes, I think. It speaks volumes. Definitely. I think the next century is going to see us very far away from invasive procedures and nearer towards non-invasive treatments of not only heart disease but all other systems as well. And one last question, Dr. Sibia, what is your message to the public? The message to the public is, there is a place for every therapy. Right. But we should always limit ourselves to the less invasive therapies. And ACT is the answer. Okay. Bypass surgery, angioplasty and other therapies which are more invasive, which are more traumatic, should be preserved for those patients where all other means fail. Right. Thank you so much. Thank you. जो दिल के रोगी बाईपास सर्जरी, स्टेंट या एंजियोप्लास्टी के योग्य नहीं, बाईपास फेल हो गया हो या करवाना नहीं चाहते, उनके लिए FDA अमेरिका प्रमाणित ECP और आर्टेरियल डिजीज क्लिनिक लंदन तकनीक अनुसार ACT कीलेशन थेरेपी उपलब्ध है। इस इलाज प्रणाली द्वारा दिल के दर्द तथा एंजाइना से राहत मिलती है। नाम बताएंगे?
माय नेम इज डॉक्टर एनएस वर्मा. आप कहाँ से आए हैं? भरतपुर. आपका एसीटी के बारे में क्या एक्सपीरियंस है? मेरा पहले मुझे हार्ट अटैक हुआ था और उसका मैंने टोंगिया हॉस्पिटल में दिखाया. उसके बाद मैं एस्कॉर्ट गया. अच्छा. कहीं पर मुझे सेटिस्फैक्ट्री जवाब नहीं मिला. कोई डॉक्टर कहता था कि ओपन हार्ट सर्जरी कराओ, कोई कहता था सर्जरी मत कराओ. एस्कॉर्ट हॉस्पिटल में जिस वक्त मैं ओपन हार्ट सर्जरी के लिए गया तो वहाँ पर जो पेशेंट थे उनसे मेरी बातें हुई. उनमें से कुछ पेशेंट ने ये बताया कि हमने दो दफे सर्जरी कराने के बाद में भी हमारे जो यहाँ दर्द होता था वो दर्द बंद नहीं हुआ है. अच्छा. फिर हमसे ये कहा जा रहा है कि तिवारा फिर सर्जरी कराएं. तो उनमें लोगों की ये ओपिनियन थी कि एक दफे में 2.5 लाख रुपए करीब खर्च होता है, तो 3 दफे 7.5 लाख रुपया खर्च कर लो, हर आदमी के बस की बात नहीं है. मैंने डॉक्टरों से बात करके ये तय किया कि मैं ओपन हार्ट सर्जरी तो कराऊंगा नहीं. मैं वापस चला गया. उसके बाद पेपर में मैंने पढ़ा कि कोई एसीटी क्लिनिक है जिसमें कीलेशन थेरापी या ये आर्टरी क्लीनिंग थेरापी होती है. अब मुझे ये नहीं पता था कि ये किस जगह ये हॉस्पिटल है, क्योंकि पेपर में इतना ही था कि ग्रेटर कैलाश फेज 2 में इस तरीके की कोई क्लिनिक है. पूरा एड्रेस नहीं था. पूरा एड्रेस नहीं था. मैं पूरे दिन यहाँ पे घूमता रहा. फिर मैंने सोचा कि कैसे मालूम हो, तो एक मेडिकल स्टोर था केमिस्ट का, मैं उसके पास गया. तो उसने कहा साहब ये तो S33 में है. यहाँ पर मैं आया, आकर के उस दिन शिवरात्रि थी, बाई चांस छुट्टी थी. यहाँ पर मेरी मुलाकात ये मकान मालिक थे, उनसे हुई त्यागी जी. उन्होंने इसके बाद बताया जो मुझ में थोड़ी और क्यूरियोसिटी बढ़ी. और उसके बाद में फिर मैं नेक्स्ट फ्राइडे को यहाँ पर डॉक्टर सीबिया से मिला. उन्होंने मेरे पूरे रिकॉर्ड्स देखे और उसी दिन मैंने एक ड्रिप लिया. उन्होंने ये कहा था हफ्ते में 2 ड्रिप देंगे, लेकिन मैं जानबूझ करके 1 हफ्ते नहीं आया ये चेक करने के लिए कि इसमें कितना फर्क पड़ता है, आपको क्या इम्प्रूवमेंट. हाँ, मुझे एक ड्रिप के बाद में भी चाहे साइकोलॉजिकल हो या इस ड्रिप का वो हो, मुझे थोड़ा सा ठीक महसूस हुआ. फिर 8 दिन बाद फिर बाद में मैं आया. तो इस तरीके से मैंने 8-8 दिन के गैप पर 3 ड्रिप लिए. वैसे मुझसे ये कहा था 10 ड्रिप के बाद में इम्प्रूवमेंट प्रेसिपिटेट होता है, लेकिन मेरे केस में जहाँ तक मैं सोचता हूँ मुझे 2-3 ड्रिप में भी इम्प्रूवमेंट दिखाई दिया. कुछ लोगों से और बातें हुई मेरी, मैंने यहाँ भी लोगों से पूछा तो उन्होंने ये कहा कि आप खुद ही ये महसूस कर रहे हैं कि आप इम्प्रूव कर रहे हैं. तो इसकी जो कॉस्ट है इसमें 2 चीजें हैं, एक तो इतनी ज्यादा नहीं है और दूसरा एक इंस्टॉलमेंट में नहीं है. ओपन हार्ट सर्जरी में आपको एक ही दफे में 1,90,000 रुपए देना पड़ता है और उसके बाद में 60-70,000 रुपए की मेडिसिन इस्तेमाल करते हैं. यहाँ पर आपको पैसा भी कम देना पड़ता है और उसको आप अपने मन के मुताबिक ज्यादा बढ़ा भी सकते हैं. उसमें कोई ऐसी परेशानी नहीं है कि आप ड्रिप 2 दिन बाद ही लें या 3 दिन बाद लें. अगर आपका पैसा नहीं तो यू कैन स्टॉप इट फॉर अ व्हाइल फॉर 1 वीक और 2 वीक्स एंड देन यू कैन स्टार्ट. तो मैंने तो लोगों से भी कहा है कि जो हार्ट पेशेंट हैं आपसे मिलते रहते हैं कि भाई आप वहाँ जा करके इसको ट्राई करिए, क्योंकि इसमें पहली दफे में 6-7 हज़ार रुपये खर्च होता है, कोई इतनी बड़ी बात नहीं है. तो ये जो टेक्निक है आई थिंक इट इज फार बेटर एज कम्पेयर टू ओपन हार्ट सर्जरी. ACT कैसे काम करती है इसके बारे में कुछ आप जानकारी देंगे? हाँ, ऐसा है कि लोग ये कहते हैं कि
जो हार्ट पेशेंट होते हैं उनमें कोलेस्ट्रॉल की वजह से हार्ट का मैल फंक्शनिंग होता है। अगर इसको आप बायोकेमिकली देखें तो कोलेस्ट्रॉल का ऐसा फंक्शन नहीं है, क्योंकि कोलेस्ट्रॉल जो है इट इज एन एसेंशियल कंपोनेंट फॉर द लाइफ। इसमें जो माल फंक्शनिंग होता है कोलेस्ट्रॉल प्लेज ए वेरी इंपॉर्टेंट रोल। ब्लड के अंदर जो फ्री रेडिकल्स होते हैं इन फ्री रेडिकल से आर्टरी की इनर साइड जो होती है उसमें कोलेस्ट्रॉल आकर के स्ट्राइक होता है और चिपक जाता है। इस तरीके से इनर साइड में या इनर लेयर में कोलेस्ट्रॉल का डिपोजिशन होता जाता है और वो डिपोजिशन का मैग्नीट्यूड इतना ज्यादा हो जाता है कि आर्टरी के जो टोटल स्पेस होता है उसमें ब्लड जाने के लिए इतना नैरो हो जाता है जिसकी वजह से कि पूरी ब्लड और ऑक्सीजन हार्ट को नहीं मिल पाता है और इसी वजह से हम कहते हैं कि हार्ट अटैक हो गया। अब सवाल यह उठता है कि कोलेस्ट्रॉल ब्लड में जो बहता है और जिसको फ्री रेडिकल पकड़ता है और डिपॉजिट करता है, अगर हम उस फ्री रेडिकल को वहां से रिमूव कर दें और ये रिमूव हो सकता है एंटीऑक्सीडेंट की वजह से। फ्री रेडिकल होता है लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन। अब इसको रिमूव करने के लिए हमको ब्लड में कुछ एंटीऑक्सीडेंट अगर हम डाल देते हैं तो ये एंटीऑक्सीडेंट जो है इस फ्री रेडिकल को बाइंड करके ब्लड से बाहर निकाल देता है या लिवर में ले जाता है, वहां ये मेटाबोलाइज हो जाता है। जब ये मेटाबोलाइज हो जाए तो कोलेस्ट्रॉल जो कि ब्लड में है वो सर्कुलेट करता रहे और एचडीएल के जरिए से वो सीधा लिवर में जाकर वहां मेटाबोलाइज हो जाएगा और फिर यूरिन के थ्रू वो बाहर निकल जाएगा। इसलिए ये एसीटी है इसमें वो मेडिसिन है या वो एंटीऑक्सीडेंट है जो कि ब्लड के फ्री रेडिकल्स को और बाइंड करके और ब्लड से बाहर निकाल देता है। शुभ नाम? बीएल मलिक। आप कहाँ से आए हैं? मैं यहाँ शालीमार से आया, दिल्ली से। आपका ये एसीटी के बारे में क्या एक्सपीरियंस है? ऐसा है, आर्टरी क्लीयरेंस थेरेपी जो है इस समय जो बाईपास सर्जरी है चल रही जो मार्केट के अंदर, मैं स्कॉट्स में वहाँ गया था, मैंने एंजियोग्राफी वहाँ से करवाई और उन्होंने मुझे बाईपास सर्जरी के लिए बताया। पर मेरे ब्रदर इन लॉ ने बाईपास सर्जरी करवाई थी, उसका एक्सपीरियंस से मैं देख चुका था कि हमें उसका कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि मेरे ब्रदर इन लॉ जो है वो 3 महीने तो बेड पे पड़े रहे, जबकि आर्टरी क्लींजर थेरेपी के मुताबिक हमें 1 दिन भी बेड पे नहीं पड़ना है। इसके मुताबिक मुझे क्या है कि जैसे मैं आपके साथ इस समय बात कर रहा हूँ और इस समय मुझे बोतल लगी हुई है, मैं आपसे बात कर रहा हूँ, इसमें मुझे कोई परेशानी नहीं फील हो रही है कि मैं कुछ भी नहीं कर रहा हूँ और बड़े आराम से आपसे बात करता हुआ, चाय पीता हुआ, बिस्कुट खा रहा हूँ, सब कुछ करते हुए मैं बड़े आराम से अपना इलाज चल रहा है। और इसमें इंसान जो है मेन चीज होती है कि साइकोलॉजी कभी वो देख रहा है कि मैं इस समय कोई बीमार नहीं हूँ, मुझे कुछ भी कोई परेशानी नहीं है, मैं कुछ भी कर सकता हूँ, उससे विल पावर बढ़ती है। अच्छा, ये आर्टरी क्लीयरेंस थेरेपी जो मैंने खुद अपने आप महसूस किया है, जो मैं खुद महसूस भी कर रहा हूँ इस समय, वो ये है कि ये सिर्फ जो है हार्ट को स्ट्रांग नहीं करती है, सारी बॉडी को स्ट्रांग कर रही है। जो पहले मैं जो 1 किलोमीटर या 2 किलोमीटर भी चलने में मुश्किल फील करता था, अब मैं 4 या 6 किलोमीटर चलता हूँ और बड़ा फास्ट चलता हूँ। अच्छा। लोग कहते हैं कि क्या हो गया भाई, तुम क्या खा के आ रहे हो? मैंने कहा मैं कुछ खाता नहीं हूँ, मैं तो अपना जो है इलाज चलवा रहा हूँ। वो कहते नहीं तुम्हारा तो इलाज नहीं हो रहा, पता नहीं क्या हो रहा है। ठीक है, नहीं है। इसलिए मैं कहूंगा, मैं एक ये मैसेज कन्वे करना चाहता हूँ, यही मैं पूछना चाह रही हूँ कि आपका क्या मैसेज है? और मैं ये मैसेज कन्वे करना चाहता हूँ कि जो लोग बाईपास सर्जरी के लिए हैं, बाईपास सर्जरी जाने से पहले वो अगर इस एसीटी के यहाँ जो डॉक्टर सिबिया कराते हैं, इस समय और कोई भी नजर नहीं आ रहा है कि हिंदुस्तान के अंदर कोई डॉक्टर और हो इस लाइन के लिए जो वो ये कराते हैं, अगर इनके पास पहले इनके एडवाइस ले ली जाए तो वो सबसे बेटर है। क्योंकि इंसान को वो चलते फिरते हुए कोई काम करते हुए दूसरों अपने
रिलेशन में किसी के ऊपर फैमिली के ऊपर डिपेंड नहीं है तो इंसान इसके लिए और चलते फिरते नजर आता है कि वो काम भी कर रहा है, सब कुछ कर रहा है और अपना इलाज भी करा रहा है। और ये नहीं है, मेरी टांगों के अंदर दर्द रहती थी, वो मेरी टांगों की दर्द जो है वो भी इससे दूर हो गई है। इसलिए मैं आप लोगों को ये कहूँगा कि जो मेमोरी लॉस है, हमारा एक कजन ब्रदर है उसकी मेमोरी लॉस हो गई थी, उसको भी इस चीज का फायदा हुआ है। तो इसलिए मेमोरी लॉस और ये टांगों की या जोड़ों की दर्द हो या हार्ट के लिए ये थेरेपी सबसे बेटर है, इसलिए इसको जरूर करवाया जाए तो वो ज्यादा अच्छा। थैंक यू, धन्यवाद। नाम बताइए। मेरा नाम वकीम हरिराम, प्रधान स्वर्ग आश्रम मंदिर हरिनगर न्यू दिल्ली। और कुछ अपने बारे में परिचय दीजिएगा। बस हम मंदिर के प्रधान हैं और परिवचन करते हैं, कथा कीर्तन करते हैं, सत्संग करते हैं और धार्मिक पॉइंट पर हमारा धर्म प्रोग्राम चलता है। हमने स्वर्ग आश्रम मंदिर हरिनगर में शीशी और मीनाकारी से बहुत बढ़िया बनाया, जो कि सारी दिल्ली में ज्यादातर मंदिर नहीं होगा। अब हमने एक रामायण भवन बना दिया है, उसमें भगवान राम के चित्र और साथ ही रामायण की चौपाइयाँ, वो हर प्रकार से ऐसे प्रतीत होता है जैसे हम तो ये चीज वहाँ उस मंदिर में ऐसी शोभा है, दूर दूर तक लोग देखने के लिए आते हैं और देख कर बड़े प्रसन्न होते हैं कि क्या चीज बन गया। अब आप कुछ अपना ACT के बारे में बताएंगे, जो आपका एक्सपीरियंस है इलाज के बारे में। इस इलाज में 8 साल हो गए मुझे, हार्ट ट्रबल और ये अनजाने की शिकायत हो गई थी। अच्छा। तो परहेज और इस तरीके से काम चलता रहा। अब 5-6 महीने से ये इलाज जो है डॉक्टर CBS साहब का, ये जब से शुरू किया है 10 ट्रिप लगने के बाद आराम आना शुरू हो गया। अच्छा। इसके बाद फिर धीरे धीरे अब मुझे 32 लग चुकी है। 32 और अब आपको कैसा लग रहा है? काफी फर्क है, आगे बाजू में दर्द हो जाता था, छाती में दर्द हो जाता था, सांस फूलता था, लेकिन अब ये चीजें काफी कम हो गई हैं, बहुत फायदा है। इस वास्ते ये इलाज जो है बहुत अच्छा है, बढ़िया है और हर तरह से कामयाब है। और जब भी हम आते हैं, जितने मरीज बैठे होते हैं, कोई ऐसा नहीं जो ये कहे कि मुझे आराम नहीं आ रहा। हर एक जो रोगी आता है उसे हम पूछते हैं। हमारे राजौरी गार्डन के भी बड़े बड़े धनवान, बड़े बड़े अच्छे ऊंचे पौधे वाले आते हैं, डॉक्टर साहब आते हैं, कई आते हैं, बम्बे से डॉक्टर आते हैं, तो उनसे हम बातचीत करते हैं। तो जो भी हम पूछते हैं वो यही जवाब देते हैं कि हमें इस इलाज से बहुत फायदा है और ये इलाज वाकई कामयाब है, हर तरह से इसमें कोई कमी नहीं किसी प्रकार की। इस इलाज ये फायदा है कि बाईपास सर्जरी चीर फाड़ होने से आदमी बच जाता है। बाईपास सर्जरी कराने से कमजोरी आ जाती है, महीना दो महीने चारपाई में पड़ना पड़ा रहना होता है, चीर फाड़ होती है, कमजोरी आ जाती है। कईयों को हम देखते हैं कि जिनको छाती में दर्द कई महीने तक नहीं जाता, लेकिन उस से बचने के लिए ये इलाज बहुत बढ़िया है। और इसी प्रकार मैंने जो ये तजर्बा किया है उसमें ये कामयाब है। बहुत बहुत धन्यवाद। आपका नाम बता सकते हैं? हाँ जी, मेरा नाम नरेंद्र कुमार धुपड़ है। अच्छा। और 223 विकास रहते हैं। हाँ हाँ। और शेयर मार्केट का हमारा काम। और आप यहाँ ACT में कब से आ रहे हैं? ACT में सबसे पहले फर्स्ट क्वेश्चन में हूँ। जब अभी स्टार्ट कर रहे थे तब से मैं नहीं बना। और ये मेरी ट्रिप में 34th है। 34th ट्रिप। और आपका क्या एक्सपीरियंस है ACT के बारे में? पहले तो मुझे 5 साल में चल रहा था, तो मेरा ये नैने का टैकल था, सब वीडियो मुँह में रखने पड़ जाती थी, 5 मिनट के बाद रखनी पड़ जाती थी। अच्छा। उसके बाद ये जब से ट्रीटमेंट कराया उसके बाद मतलब ये है कि आपको बहुत आराम मिला। आराम क्या मिला? अब सर्बिडेट की जरूरत नहीं है, 5 महीने से मैंने ना सर्बिडेट लिया है, ना मैंने अब आपकी कोई ट्रेविडेंट लिया है, ना तो नॉन ट्रेविडेंट, ऐसा बंद करे हुए हैं और जिसका ध्यान बिल्कुल ठीक है।
और आप और लोगों को इसके बारे में क्या बताना चाहेंगे तो जो हार्ट पेशेंट्स हैं जिनको ये तकलीफ है? मैं तो कहता हूँ कि जिन्हें जिससे बाईपास करनी है जिंदगी में कभी मत लाइए बाईपास। अच्छा, और एसी भी चला है? सबसे बेस्ट इलाज है बाईपास के लिए। मुझको डॉक्टर ने कहा था कि इमीडिएट बाईपास कराओ और अब मैं बिल्कुल ठीक हूँ। और जितना भी मतलब है यहाँ पर सुबह 2-3 मिनट चलता हूँ, कोई कुछ महीने पर पड़ता। दोपहर में आपको 2-2.5-3 मिनट चले जाओ। आगे तो पहले खाना खाता था, फिर तो जब खाना खाना कुछ करता कभी पेन नहीं हुआ। आपको बहुत स्वस्थ था? बिल्कुल फर्स्ट क्लास। और ये 34th आपकी? 34th है। और इसी मतलब शुरू में ही आपको शुरू से ही काफी आराम मिलने लगा? नहीं, मुझे मतलब 7-8 उसके बटर के बाद रिलीफ शुरू हुआ। आफ्टर 20 के बाद बिल्कुल रिलीफ शुरू हो गया। 30 तक के बाद 3-4 दिन मैं वैसे ही, जब अपना हमारे किंग साहब आते हैं हमारे साथ, हमारे कुलम ठीक है, समझी हमारे तो इनके साथ आए थे तो फिलहाल है, अदरवाइज मैं बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू डॉक्टर। आपका नाम क्या है? मैं डॉक्टर अतुल अरोरा हूँ, आई एम एमडी मेडिसिन एंड मैं डॉक्टर सीविया के साथ करीब 1.5 साल से हूँ। आप यहाँ डॉक्टर साहब के साथ क्लिनिक देख रहे हैं तो आपका एक्सपीरियंस क्या है? हाँ, एक्सपीरियंस के मामले में बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा। एक्चुअली मैं पहले गवर्नमेंट जॉब में था, जब मेरे को इस थेरेपी के बारे में मालूम चला तो रियली आप विश्वास नहीं करेंगे कि मेरे को बिल्कुल भी इस चीज़ पे विश्वास नहीं हुआ। एंड मैंने अपनी सारी बुक्स देखी, सारा लिटरेचर देखा और मुझे इसके विषय में कुछ पता नहीं। जैसे मैं डॉक्टर सीविया के साथ आया, उन्होंने मुझे अपने गाइडेंस में मुझे बहुत कुछ सिखाया, ज्ञान दिया एंड मुझे आज ये लगता है कि मेरे को एक इस विषय में एक बहुत ही अनुभूत उपलब्धि हुई है। आपका मैसेज क्या है पेशेंट्स के लिए? मैं अपने मरीजों से ये कहना चाहूँगा कि किसी और टेक्निक पे जाने से पहले हमारी इस थेरेपी को जरूर आजमा के देखें, क्योंकि ये अपने आप में एक वंडरफुल थेरेपी है। इस थेरेपी से हमने अब तक काफ़ी मरीज ठीक किए हैं जो कि आज हमारे साथ वो हंसी खुशी मिलने आते हैं, हमारे सारे अपने सुखों में इन्वॉल्व करते हैं। ये थेरेपी करते हैं डॉक्टर सीविया के साथ आपका एक्सपीरियंस क्या था? डॉक्टर सीविया इज अ वंडरफुल मैन, इज अ वेरी लर्नेड पर्सन एंड ही इज मास्टर इन दिस थेरेपी। ही इज एक्सलेंट पर्सन एंड द वे ही ट्रीट्स द पेशेंट, ही टॉक्स विद द पेशेंट, ही अंडरस्टैंड द पेशेंट, इट इज मार्वेलस एंड आई विश दैट आई शुड बी विद हिम फॉर लाइफ लॉन्ग।